एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना कसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली सारा राज्य में सक्रिय है मौसमी। आसंता 26 तारिख बढ़ वर्षार परिमाण। 9 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे आगामी ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक मात्रा वर्षा रही एवं केउ 9टी जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र ता नहीं वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ताले लेट नक चलतु खबर उपरे नजर पकाइबा। वर्तमान जहाँ सूचना मिली सारा राज्य को छुई दक्षिण पश्चिम मौसमी वायु। स्वाभाविक समय दिनक पर दिन सबु जिले में मौसमी छुईवा सहित यह प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा लगी रही। दक्षिण पश्चिम मौसमी वायु जून 8 तारिख में मालकानगिरी समेत दक्षिण प्रांतर किछि जिले में छुईला, किंतु मौसमी जेतिकी बर्षिबा कथा सेतिकी न बर्षि अल्प बर्षिथिला। किछि दिन पई मौसमी आगको मध्य बढ़ी पारि नथिला, हेले आज भुवनेश्वर समेत छुईबा सह सारा राज्य में सक्रिय होईछि। अन्यपटे भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार स्वाभाविक वर्षा समय दिनक पर दिन सब जिले में मौसमी छुईछि। आज विभिन्न जिले में वर्षा होइथिला बेले 26 तारिख एहार परिमाण बढ़िबो बोली जଣା पड़िछि। प्रबल वर्षा को नहीं 9 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी करछि पाणीपाग केन्द्र। से सब जिला गुड़िक है खोर्धा, नयागढ़, बौद्ध, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा, गंजाम, झारसुगुड़ा एवं सुंदरगढ़। यही सब जिले में 70 ରୁ 110 मिलीमीटर वर्षा हेबार आशंका कर दैछि। आसंता 27 तारिख में प्रबल वर्षा पर 8 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी करछि पाणीपाग केन्द्र। आज उपकूल, उत्तर और अभ्यंतरीण ओडिशार अधिकांश जिले में घड़घड़ी वर्षा सहित संभावना रही पवन। एने आपण माने अलर्ट रहंतु। आपण माने केउ जिल्लारु आम वीडियो को देखुचंती, आपण अंचल रे वर्षा एवं खरार परिमाण केउ भली रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतो। तो यह आज मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपको भल लगी है वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।